हे हे प्रभु कानपुर आप तो हे अंदर हरि बैठ राम गया कृष्ण और जगन्नाथ हमको प्रेमानंद बाहर में ये बैठा क्या के अच्छा हवा हे खिला रहा है, वो ठीक नहीं है ना। आप आराम से बैठ गया हमको बाहर में बैठा के पूरा ये कर रहा है। देखो अंकल कैसा हेलीकॉप्टर चला रहा है, और हम तो बंदर है बा, हम बंदरों के भी चला रहा है अच्छा से आप लोग को कैसा लगता है जरूर कमेंट करना भाई लोग। अगर बंदर को हेलीकॉप्टर चलाने के लिए देखने से अच्छा लगता है तो जरूर कमेंट करना।